कुछ फनी एनिमल्स जिनको देखने के बाद आप हंसी के मारे लोटपोट हो जाएंगे। नंबर 1, ये देखिए काली बिल्ली अपने मालिक के पैर सूंघकर कैसे बेहोश होने का नाटक कर रही है। नंबर 2, ये देखिए छोटी सी बिल्ली कैसे खिड़की की तरफ चढ़ने की कोशिश कर रही है और देखिए थोड़ी देर बाद क्या होता है। नंबर 3, ये मालिकिन अपनी बिल्ली को सिक्का गायब करने की तरकीब सिखा रही थी, तभी बिल्ली ने ऐसा कर दिखाया कि मालिकिन भी हैरान हो गई। नंबर 4, ये देखिए मालिक अपनी बिल्ली को कैसे कांटे से डराते हुए दिखा रहा था और बिल्ली का रिएक्शन देखकर तो आप हंसी के मारे लोटपोट हो जाएंगे। ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।